दोनों सुनाता हूँ मैं जीवन का था प्रियदर्शी सम्राट अशोक कुमार की चक्रवर्ती राजा सोने की चिड़िया बड़े जहान की बिंदुसार पिता माता सप्तरंगी और चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र है। इतिहासों के स्वर्णिम युग में अशोक की अमर हुई गिर जाता है। धीरे धीरे और साहसी जिसने के कपड़े चीरे थे वो साधारण से माना ही कुशवाहा वंश के हीरे थे। भीड़ता मोर वंश की अरे देख भीड़ता मोर वंश की दुश्मन थर-थर कांपा करते थे। कहीं आना चाहे सो भी सेना दूर-दूर भागा करते थे। अरे कलिंग युद्ध के भीषण रक्तपात से हृदय परिवर्तन हो जाता है। नहीं लड़ूंगा जीवन में तूने युद्ध कभी और बोलते धर्म में खो जाता है। सत्ता है सब प्रेम शांति और बुद्ध धर्म का ज्ञान था। खंड खंड को इसने किया खंडे ऐसा सम्राट अशोक महान था। परम आदरणीय सम्माननीय विधायिका श्री सुश्री हिना कावरे जी के सम्मान में चार पंक्तियां कि ये मीरा की अमर भक्ति जानते मन नहीं सकती। ये झांसी वाली रानी किसी से डर नहीं सकती। मजा के ऐसा नशा सपना सामने नहीं असंभव क्या तो दुनिया में नारी कर नहीं सकती। एक बात